الحمد لله رب العالمين سبحان الله والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا تقولوا لمن قتل في سبيل الله بل أحياء ولكن لا تشعرون بل أحياء ولكن لا تشعرون صدق الله العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم الأمين الرؤوف الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما درود پڑھیا ثواب دیندے हटा कबर दा अदाब दिन सलाम का ते पढ़ के वेखो हर दा सोना जवाब दिन सरकार दे नां ते सुभान अल्लाह ही नहीं आख सके हो और मैं इतना जोर लाया तुसी भी कोई छटाकी गलाओ चाखो ना सुभान अल्लाह जुमला अच्छा लगे ते ओदे ते सुभान अल्लाह कहनी चाहिए नकीबे महफल माशाला बड़े सोहने शेर पढ़ रहे ने जिस बंदे दी भी शायरी है अल्लाह रब्बुल आलमीन उसते ज़ौक दे अंदर बरकतां रहमतां अता फरमाए आलिम आलिम दी बात नूं समझदे हाफिज हाफिज नूं समझदे कारी कारी नूं समझदे शायर शायर दी शायरी नूं समझदे अल्लाह ने शेर कवण दा शेर लिखण दा फन भी अता फरमाया है मालिक ने हिकमत शायरी पेंट्री तिलावत करन दा फन मालिक ने अपने कर्म दे नाल मेहरबानी दे नाल इन चीज़ां तू नवाजे है मैं बड़ा खुश होया बाद का छोटे बच्चे नात पढ़ते ने
ਉਹਦੇ ਚ ਲਫ਼ਜ਼ ਕੁਝ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਤੇ ਪੜ ਕੁਝ ਜਾਂਦੇ ਨੇ। ਨਾਥ ਖਾਂ ਵੀ ਬਾਜ਼ੁਕਾਤ ਸਮਝਦਾਰ ਸਿਆਣੇ ਮਾਨਾ ਬਦਲ ਜਾਂਦਾ ਹੈ, ਬਜਾਏ ਸਵਾਬ ਦੇ ਅਜ਼ਾਬ ਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਗੁਨਾਹ ਮਿਲਦਾ। ਇਸਲਾਹਾਂ ਮੈਂ ਲਫ਼ਜ਼ ਤੇ ਇਸਤੇਮਾਲ ਉਹ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ, ਇੱਕ ਜਗ੍ਹਾ ਤੇ ਮੈਂ ਹੋਰ ਗੱਲ ਕਰਕੇ ਤੇ ਸਿਰਫ ਦੱਸ ਛੱਡਣਾ। ਪੀਣੇ ਕੋ ਤੋ ਪੀ ਲਊਂਗਾ ਪਰ ਅਰਜ਼ ਜ਼ਰਾ ਸੀ ਹੈ, ਅਜਮੇਰ ਕਾ ਸਾਕੀ ਹੋ ਬਗਦਾਦ ਕਾ ਮਹਿਖਾਨਾ। ਬੇਦਮ ਵਾਰਸ਼ੀ ਦਾ ਕਲਾਮ ਹੈ, ਸ਼ਾਇਰ ਦਾ ਇਹ ਕਲਾਮ ਹੈ ਤੇ ਨਾਥ ਖਾਂ ਕੀ ਪੜਦਾ ਪਿਆ, ਪੀਣੇ ਕੋ ਤੋ ਪੀ ਲਊਂਗਾ ਪਰ ਸ਼ਰਤ ਜ਼ਰਾ ਸੀ ਹੈ। ਅਸੀਂ ਸ਼ਰਤ ਅੱਲਾ ਦੇ ਵਲੀਆਂ ਨਾਲ ਅਸੀਂ ਕੀ ਸ਼ਰਤ ਰੱਖ ਸਕਦੇ, ਅਸੀਂ ਅਰਜ਼ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹਾਂ। ਲਫ਼ਜ਼ਾਂ ਨੂੰ ਸਮਝ ਕੇ ਬੋਲੋ, ਪੀਣੇ ਕੋ ਤੋ ਪੀ ਲਊਂਗਾ ਪਰ ਅਰਜ਼ ਜ਼ਰਾ ਸੀ ਹੈ, ਅਜਮੇਰ ਕਾ ਸਾਕੀ ਹੋ ਬਗਦਾਦ ਕਾ ਮਹਿਖਾਨਾ। ਬੇਖੁਦ ਕੀ ਦੇਤੇ ਹੈ ਅੰਦਾਜ਼ ਹਿਜਾਬਾਨਾ, ਆ ਦਿਲ ਮੇ ਤੁਝੇ ਰੱਖ ਲੂੰ ਐ ਜਲਵਾ ਜਹਾਨਾਨਾ। ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਬੱਕਰੀਆਂ ਚੁਰਾਈਆਂ ਨਹੀਂ ਚਰਾਈਆਂ ਨੇ, ਚੁਰਾਣਾ ਤੇ ਚੋਰੀ ਹੁੰਦੀ, ਚਰਾਈਆਂ ਨੇ ਬੱਕਰੀਆਂ, ਚਰਾਣਾ ਤੇ ਚੁਰਾਣਾ ਫਰਕ ਹੈ, ਜ਼ਬਰ ਜ਼ੇਰ ਦਾ ਫਰਕ ਪੈ ਜਾਂਦਾ। ਕੁਰਾਨ ਦੇ ਅੰਦਰ 17 ਮਕਾਮ ਐਸੇ ਨੇ ਜ਼ਬਰ ਜ਼ੇਰ ਦਾ ਫਰਕ ਪੈ ਜਾਵੇ ਬੰਦੇ ਤੇ ਕੁਫਰ ਲਾਜ਼ਮ ਹੋ ਜਾਂਦਾ, ਮਾਨੇ ਬਦਲ ਜਾਂਦੇ। ਇੱਕ ਲਫ਼ਜ਼ ਹੋਰ ਦੱਸ ਕੇ ਮੈਂ ਆਪਣੀ ਗੁਫ਼ਤਗੂ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਨਾ, ਲਫ਼ਜ਼ ਅਲਮ, ਇੱਕ ਇਲਮ, ਇਲਮ ਦਾ ਮਾਨਾ ਜਾਣਨਾ, ਜ਼ਬਰ ਲੱਗ ਜਾਵੇ ਅਲਮ ਆਉਂਦਾ ਮਾਨਾ ਝੰਡਾ, ਝੰਡਾ ਤੇ ਜੇ ਅਲੀਫ ਨਾਲ ਅਲਮ ਹੋਵੇ ਤੇ ਆਉਂਦਾ ਮਾਨਾ ਰੰਜੋ ਗਮ ਹੁੰਦਾ। ਰੰਜੋ ਗਮ, ਝੰਡਾ ਤੇ ਜਾਣਨਾ ਫਰਕ ਤਾਂ ਬੜਾ ਹੈ। ਇਸ ਲਈ ਜਦੋਂ ਵੀ ਸਟੇਜ ਤੇ ਬਹਿ ਕੇ ਬੋਲੋ, ਆਉਂਦੇ ਨਾ ਪਹਿਲੇ ਲਫ਼ਜ਼ਾਂ ਨੂੰ ਤੋਲੋ ਤੇ ਫਿਰ ਬੋਲੋ, ਚਾਸੇ ਹੈ ਅੱਜ ਦੀ ਮਹਿਫਲ ਪਾਕ ਦੇ, ਅੱਜ ਦੀ ਬਜ਼ਮ ਦੇ ਸਦਰੇ ਮਹਿਫਿਲ, ਪੀਰੇ ਤਰੀਕਤ, ਰਹਬਰੇ ਸ਼ਰੀਅਤ, ਵਾਕਿਫੇ ਰਮੂਜ਼ੇ ਹਕੀਕਤ, ਅਲ ਹਾਫਿਜ਼ ਉਲ ਕਾਰੀ ਹਜ਼ਰਤ ਪੀਰ ਸੈਯਦ ਨਸਰੁੱਲਾ ਸ਼ਾਹ ਸਾਹਿਬ ਕੁੱਦੀਸਾ ਸਿਰਰਹੁਲ ਅਜ਼ੀਜ਼ ਮੱਦਾ ਜ਼ਿਲ੍ਹਾ ਉਲ ਅਲੀ ਮਹਿਫਿਲ ਦੀ ਸਦਾਰਤ ਫਰਮਾ ਰਹੇ ਨੇ। ਮੈਂ ਦਿਲ ਦੀ ਅਥਾਹ ਗਹਿਰਾਈਆਂ ਦੇ ਨਾਲ ਖੁਸ਼ ਆਮਦੀਦ ਕਰਨਾ, ਔਰ ਹਜ਼ਰਤ ਅਲਾਮਾ ਮੌਲਾਨਾ ਹਾਫਿਜ਼ ਮੁਹੰਮਦ ਸਿੱਦੀਕ ਸਾਹਿਬ ਸਨਾਖਾਨ ਮੁਸਤਫਾ ਨਕੀਬ ਮਹਿਫਿਲ ਸਾਮੀਨ ਹਜ਼ਰਾਤ, ਤਮਾਮ ਦੋਸਤਾਂ ਨੂੰ ਮੇਰੀ ਤਰਫੋਂ ਅਸਲਾਮੁ ਅਲੈਕੁਮ ਵਰਹਮਤੁਲਾਹਿ ਵਬਰਕਾਤੁਹੁ। ਕੁਰਾਨ ਕਰੀਮ ਫੁਰਕਾਨ ਹਮੀਦ ਬੁਰਹਾਨੁਰ ਰਸ਼ੀਦ ਦੇ ਦੂਸਰੇ ਪਾਰੇ ਦੀ ਇੱਕ ਆਏ ਮੁਬਾਰਕਾ ਤਿਲਾਵਤ ਕਰਨ ਦੀ ਸਾਦਤ ਹਾਸਿਲ ਕੀਤੀ। ਇਹ ਦੁਆ ਹੈ ਕਿ ਅੱਲਾਹ ਰੱਬੁਲ ਆਲਮੀਨ ਹੱਕ ਬਿਆਨੀ ਦੀ ਤੌਫੀਕ ਅਤਾ ਫਰਮਾਏ, ਅੱਲਾਹ ਹੱਕ ਸੁਣਨ ਦੀ, ਹੱਕ ਸਮਝਣ ਦੀ, ਹੱਕ ਤੇ ਅਮਲ ਪੈਰਾ ਹੋਣ ਦੀ ਤੌਫੀਕ ਅਤਾ ਫਰਮਾਏ। ਮੈਂ ਅਕੀਦੇ ਦੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਨਾ ਕਿ ਅਕੀਦਾ ਮਜ਼ਬੂਤ ਹੋ ਜਾਏ। ਐ ਵੇਖੋ ਨਾ, ਦੀਵਾਰ ਹੈ, ਮਕਾਨ ਹੈ, ਇਹਦੀ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਬੁਨਿਆਦ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ, ਨੀਂਹ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ। ਅਗਰ ਨੀਂਹ ਨਾ ਹੋਵੇ ਤੇ ਦੀਵਾਰ ਖੜੀ ਹੋ ਸਕਦੀ ਨਹੀਂ। ਖੜੀ ਹੋ ਵੀ ਜਾਵੇ, ਛੱਤ ਪੈ ਵੀ ਜਾਵੇ ਤੇ ਖਤਰਾ ਹੁੰਦਾ ਵੀ ਯਾਰ ਇਹਦੀ ਨੀਂਹ ਤਾਂ ਹੈ ਕੋਈ ਨਹੀਂ। ਇਹ ਮਕਾਨ ਬੁਨਿਆਦ ਤੋਂ ਬਗੈਰ ਖੜਾ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ। ਨਮਾਜ਼ ਹੈ, ਰੋਜ਼ਾ ਹੈ, ਹਜ ਜ਼ਕਾਤ ਹੈ,
अमल साले है ने इना दी बुनियाद ईमान है। ऐ बुनियाद तो बगैर मकान नहीं होता, ईमान तो बगैर अमल बेकार होंगे। ईमान तो बगैर अमल बेकार नहीं। ए हाथ हलदे एदा ना जान नहीं, पर हाथ दी हरकत दसदी है ए बंदा जिंदा है। जुबान बोल दी है ए जुबान दा बोलना दसदा है के बंदा जिंदा है। अख वेख दी है, कान सुन दे ने, पैर चल दे ने, एदा ना जान नहीं पर हरकतां दसदियां ने बंदा जिंदा है। ए रूह जड़ी है एदे नाल बंदा है। रूह निकल जावे पुछना तुहाडे कोलों तवज्जा मेरे अल, रूह निकल जावे हाथ हलदा जुबान बोल दी है अख वेख दी है नहीं, कान सुन दे ने ना नहीं सुन दे, पैर चल दे ने नहीं, ए जिवें ए हाथ मोहताज ने रूह दे, अख मोहताज है रूह दी, पैर मोहताज ने रूह दे, दिमाग मोहताज है रूह दा, ए सारे एजा बेकार हो जाते ने। हजरत जी जे रूह निकल जावे अख बेकार, कान बेकार, जुबान बेकार, हाथ बेकार, पैर बेकार, ए सारा कुछ कारामदे रूह नाल, रूह निकल जावे सारा कुछ बेकार हो जाता है। ईमान निकल जावे अमल बेकार हो जाते। अल्लाह अकबर, नारे तकबीर, नारे रिसालत। रूह निकल जावे ते जिस्म बेकार, ईमान निकल जावे ते अमल बेकार हो जाते। सरकार ने ऐलान नबूवत फरमाया नमाज कोई नहीं, रोजा कोई नहीं, हज कोई नहीं, जकात कोई नहीं, 12 to 13 साल बाद नमाज फर्ज होई है। सरकार ने 52.5 साल की उम्र मेराज की तहत नमाज फर्ज होई है। इस तू पहले नमाज फर्ज नहीं, साहबा की करते सन, या कलमा पढ़ते सन या कमली वाले का चेहरा तकते सन। अल्लाह अकबर, या रसूल अल्लाह, या हक फरीद, या फरीद। ते 13 साल च फिर साहबी कोई नहीं मरिया होना, मैं तुहाडे कोल पुछना है, जागदे पए हो, 13 साल च बंदा कोई नहीं मरिया, 13 साल च साडे चक दे विच ते पता नहीं किन्ने बंदे मर गए होने ने। एवें गल है ना, सहाबा फौत होए ने, ओना नमाज कोई नहीं पढ़ी, रोजा कोई नहीं रखिया, हज जकात अदा नहीं कीती, जिहाद नहीं सी, जिहाद नहीं कीता, ओ जन्नती ने के जन्मी, अभी ते जन्मी नहीं है, जनती है जिन्ने सोने दा चेहरा वेख्या ते कलमा पढ़े, ओ जनती है। मैं दसना चाहना पहले ईमान ते बाद च अमल ने, कुरान भी पढ़ के वेख लो, वल असरी इन्नल इंसान लफी खुसर, कसम महबूब तेरे जमाने दी बेशक इंसान खसारे चे, इल्लज़ीना आमनु, मगर ओ लोग नहीं जड़े ईमान ले आए, वामिलु सालिहाती, जिन्ना नेक अमल कीते ने। दोस्ताने मोहतरम, पहले ईमान, ईमान किवें आउंदा है, जे सरकार नु मनिए ईमान नसीब होंदा है। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, अल्लाह। ते जे सरकार नु ना मनिए ते ईमान नसीब नहीं, नमाज कबूल हो जाएगी, रोजा, हज, जकात, सखावत, एक कुछ भी कबूल नहीं, जे सोने दे नाल मोहब्बत नहीं, ईमान कामिल नहीं। बस इब्तदाई तौर ते तुहानू जुमले दसने सन। आओ जरा, मैं स्टेज सैकटरी साहब की नज़र एक अपना कलाम करना चाहना। माशाल्लाह बड़ा सोहना कलाम पढ़िया है ना, कलाम जरा मुश्किल है, मैं आसान करांगा, कोशिश करांगा, आसान करा,
कलाम शाली हजरत इमाम आली मकाम इमाम हुसैन रली अल्लाह तआला ने आपने दीने इस्लाम दी खातर हजरत कुर्बानी पेश की। दीने इस्लाम दी खातर ते आप दा आखरी आखरी सजदा सिर किथे सजदे दे अंदर सिर कट गया पर नमाज छड़ी नहीं। किसे शायर दा शेर पढ़ के अपना शेर पढ़ेगा करबला की खाक पर क्या आदमी सजदे में है, करबला की खाक पर क्या आदमी सजदे में है, मौत रुसवा हो चुकी जिंदगी सजदे में है, जिंदगी सजदे में है, मौत रुसवा हो चुकी और जिंदगी सजदे में है, वो अली का एक सजदा जो बच रहा था वक्ते फजर, फातिमा का लाल शायद अब उसी सजदे में है, फातिमा का लाल शायद अब उसी सजदे में है। उस सजदे की बात कर रहा हूँ, जुल्मतें हैं चार सू, जुल्मतें हैं चार सू और सर सुजूद में शाजी तवज्जा तुहाडी भी तवज्जा चाहना, जुल्मतें हैं चार सू चारों तरफ जुलम ही जुलम ने, जुल्मतें हैं चार सू तीर चारों तरफ तलवारां चारों तरफ, जुल्मतें हैं चार सू और सर सुजूद में जिंदगी हयात है मौत के वजूद में, जिंदगी हयात है मौत के वजूद में। कोई शायर होवे ते ओनो में दसा काफिये ते भी गौर करना, जिंदगी हयात है मौत के वजूद में, मौत के वजूद में फना बका का फलसफा पूछ ले हुसैन से, फना की है बका की है। हजरत अली अल मुर्तजा रदी अल्लाह तआला ने आप दे कोल पूछा गया हुजूर फना की है बका की है, आपने फरमाया वक्त आया ते दसांगा। आपने अपने बेटे इमाम हसन रदी अल्लाह तआला ने आपने फरमाया बेटा मेरी मैयत नु जेड़ा लैन वास्ते आवे ना ओनू दे देना। तारीखुल खुलाफा दे अंदर इमाम जलालुद्दीन सयूती रहमतुल्लाह तआला ने आपने इस रिवायत नु नकल फरमाया। आप फरमांदे ने जदों आखरी वेला आया इमाम हसन ने नमाज जनाजा पढ़ाया, एक रिवायत जी उस शख्स ने पढ़ाया, उस शख्स ऊंट ते सवार आया और इमाम हसन रदी अल्लाह तआला ने आपने अपने वालिद दी मैयत नु सपुर्द फरमाया, जिसमें अकदस नु सपुर्द फरमाया, लेके चल पिया ते पीछे दौड़ के गए मैं जो दे रहा मैं वेखा ते सही है कौन, मैं वेखा ते सही है कौन, मेरे को कोई पूछे बाप दा जिसमें अकदस जिसमें अधर किसनु अता फरमाए। आप फरमांदे ने मैं दौड़ के गया, आपने आप फरमांदे ने दौड़ के गया रोकिया, मैं क्या ऐसा सवारा जरा रुकते से नकाब दे उठा है कौन तू, जदो नकाब उठाया ना ते खुद अली अल मुर्तदा फरमाया आओ फनाई है बकाई, फना बका का फलसफा पूछ ले हुसैन से, पूछ ले हुसैन से। सजदा एक फर्क है आबिदो माबूद में, सजदा एक फर्क है आबिदो माबूद में, जुल्मतें हैं चार सू और सर सुजूद में, जुल्मतें हैं चार सू और सर सुजूद में। शाजी शेर बड़ा सुनने वाला है, चाहते हो निजात कर, चाहते हो निजात कर आले रसूल दे कदमां च बह के मैं शेर पढ़ लिया ते ए साडे वास्ते निजात दा ज़रिया है ऐ शेर। चाहते हो निजात कर मालिके करीम से, चाहते हो निजात कर मालिके करीम से, शामिले खुदा रहो आल के दुरूद में, शामिले खुदा रहो आल के दुरूद में, जुल्मतें हैं चार सू और सर सारे बोलना और सर
सुजूद में सजदे दी जमा है, सुजूद मुश्किल नहीं। जुल्मते हैं चार सू और सर, सारे बोलो ना, और सर सुजूद में, और सर सुजूद में। और शेर सुनो, नवासाए रसूल ने देख कर जात को, नवासाए रसूल ने देख कर जात को, मूसा अलैहि सलाम ने जलवा देखा तो कोहे दूर पर, इब्राहिम अलैहि सलातु व सलाम ने जलवा देखा आग के अंदर, हजरत हाजरा रदियल्लाहु ताला अन्हा आप दौड़ी सफा मरवा पर, शाइर अल्लाह बना, मूसा अलैहि सलाम के कदम लगे तो जाए तजल्ला बना, मेरे आका के कदम लगे अर्श पर तो अर्शे मुअल्ला बना, हजरत इमाम हुसैन के कदम लगे करबला में तो करबला मुअल्ला बना, मेरे आका ने दीदार किया अर्श के ऊपर और रब का दीदार हुसैन ने किया करबला के अंदर। मैं ये बताना चाहता हूँ, नवासाए रसूल ने देख कर जात को फिदा किया है मालो जान उल्फते वदूद में, फिदा किया है मालो जान उल्फते वदूद में। और मानियो मफहूम में दोनों नाम एक हैं, मानियो मफहूम में दोनों नाम एक हैं, वाओ एक फर्क है मोहम्मद ओ महमूद में, वाओ एक फर्क है मोहम्मद ओ महमूद में। आकिफ इस जहान में, आकिफ इस जहान में बड़े इम्तिहान में कामयाब हो गए मंजिले मकसूद में, कामयाब हो गए मंजिले मकसूद में। जुल्मते हैं चार सू और सर सुजूद में, जागदे पयो अजीम तू अजीम है घराना हुसैन दा, अजीम तू अजीम है घराना हुसैन दा, अफ़दलुल अंबिया है नाना हुसैन दा, साजी दो दिन देखान हाई हकूमत यजीद दी, बाकी हयात सारी जमाना हुसैन दा, दो दिन देखान हाई हकूमत यजीद दी, बाकी हयात सारी जमाना हुसैन दा। अजीम तू अजीम है घराना हुसैन दा। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया वला तकूलू लिमन युक्तलू फी सबीलिल्लाह अमवात, और जड़े मेरी राह च कतल हो जावेन उन्हां नूं मुर्दा ना आखो, बल अहया बल्कि ओ जिंदा ने, वला किल्ला तशऊरून, और तुसी उन्हां दी जिंदगी दा शऊर नहीं रखदे। ए जड़ा पहला लाम है ना हजरत, ए लाम नाफिया है, लाम नाफिया, लाम दिया नौ किस्म होंदिया ने, लाम जायदा भी होंदा है, लाम कसमिया भी होंदा है, लाम मुस्तफला भी होंदा है, नाम मुख्तलिफ नौ अक्साम ने, और ये लाम नाफिया है जिदा माना नहीं है वला तकूलू लिमन युक्तलू फी सबीलिल्लाह। अल्लाह फरमांदा है जिहड़ा मेरी राह च कतल हो जावे ओनू मुर्दा ना आखो, जिहड़ा रब दी राह च कतल हो जावे ओ मुर्दा नहीं हो सकदा, नबी मुर्दा कि नहीं हो सकदा। अनअमल्लाहु अलैहिम मिनन नबियीन वस्सिद्दीकीन वश्शुहदाए
والصالحین پہلا انعام اللہ دا نبیاں تے دوسرا صدیقین تے تیسرا شہداء تے جے تریے نمبر والا زندہ ہے تے پہلے نمبر والا بولو تے صحیح جے شہید زندہ ہے تے نبی بھی زندہ ہے شہید زندہ ہے نبی مردہ ہو سکدا نہیں نبی مردہ نہیں ہو سکدا ساڈا نبی زندہ ہے تو زندہ ہے اللہ تو زندہ ہے اللہ میری چشم عالم سے چھپ جانے والے شہید زندہ ہے تے نبی بھی زندہ ہے کیویں زندہ ہے آؤ دوسری دلیل قرآن دے وچ ہور لے لئیے بعد لوگ آندے نے بھی ایتھوں درود پڑھیے نا فرشتے لے جاندے نے تے مدینے پڑھیے تے اوتھے سرکار سن دے نے ایتھوں فرشتے لے جاندے مولانا قاسم نانوتوی دیوبندی تحذیر الناس دے اندر نواں چھاپا نوی کتاب اوندا صفحہ نمبر 10 اوندے تے لکھ دے النبی اولا بالمؤمنین من انفسہم اللہ فرماندا ہے میرا نبی مومناں دیاں جاناں تو وی قریب آندا ہے اتنی جسم دے روح قریب نہیں جتنا کملی والا مومناں دے قریب ہے جو ہستی جو نبی ساڈا نبی جاننا تمہیں قریب پر شرط اگلا مومن ہوئے اگلا مومن ہوئے تے جے آپ ہی بندہ مومن نہ ہوئے او دا ایمان ہی نہ ہوئے میرے آقا پھر بھی سن دے نے پھر بھی پھر دلیل ہور دے کے میں اگلی بات کرنا چاہنا حضرت عمار بن یاسر رضی اللہ تعالی عنہ آپ فرما دے نے سرکار دی قبر انور تے ایک فرشتے دی ڈیوٹی اے فضائل اعمال حصہ درود شریف دے اندر حدیث پاک دیوبندیاں دی اے وی کتاب ہے بیٹھے ہون تے میں حوالہ وی کھاون نو تیار ہوں جھوٹ ہوے چور دی سزا چلاں گا جے سچ ہوے تے پھر مان لینا چاہیے مننا چاہیے ہے نا ایمان مرن تو پہلے کامیاب کرو ایمان سلامت ہونا چاہیے مر گئے نمازاں کام نہیں آنیا روزے نے تے حج زکات نے کام نہیں آنا جب تک ایمان سلامت نہ ہویا حضرت عمار بن یاسر رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں سرکار دی قبر انور تے فرشتے دی ڈیوٹی ہے تمام مخلوق دیاں گلاں سنن دی قدرت رکھدا ہے ایک دی مخلوق دیاں نہیں تمام مخلوق 18,000 مخلوق ہے ہر مخلوق دی بولی جاندا ہے ہر مخلوق دی زبان جاندا ہے تاں ہی او سندا ہے اودی ڈیوٹی کتھے سرکار دی قبر انور تے ڈیوٹی کتھے ہوندی سرکار دی قبر انور تے اچھا فرشتہ قبر تے بہ کے تمام مخلوق دیاں گلاں سن سکدا ہے سرکار نہیں سن دے بولو تے صحیح یار کیڑا پیارا جملہ تھانوں دتا ہے میں تہاڈے کول پوچھنا جڑا قبر تے فرشتہ بیٹھا ہے او غلام ہے کہ امام ہے شاہ جی غلام ہے نا تے جے غلام دے مقام ہے غلام تمام مخلوق دیاں اے گلاں سن سکدا اے تے نبیاں دا امام کیوں نہیں سن سکدا اس لیے کہ محمد علی زوری قصوری رحمتہ اللہ علیہ آپ نے فرمایا روزے دے جو پھیرے لے غلاماں دیاں ٹولیاں روزے دے جو پھیرے لے غلاماں دیاں ٹولیاں روزے دے جو پھیرے پڑھ لو تسی روزے دے جو
फेरे ले गुलामा दिया टोलिया एक पिया सुन दाए लखा दिया बोलिया एक पिया सुन दाए लखा दिया बोलिया जी लखा दिया बोलिया मेरे आका करीम अलैहि सलातु वसलाम ले ए गुलामा दा ए मकाम है फिर इमाम दा की मकाम होवेगा जदो ए गुलाम सुन सकदा है फिर इमाम क्यों नहीं सुनदा मेरे आका सुन दे ने मेरे आका सुन दे ने जिथे भी गुलाम होवे सुना ओथे सुनदा है सुनो जरा वला तकुलूनी मैं उक्तलु फी सबीलिल्लाह अमवात बल अहयाऊं वलाकिन ला तशऊरून अल्लाह फरमांदा है जड़ा मेरी राह दे अंदर कतल हो जावे मारे आ जावे उनू मुर्दा ना आखो शहीद मुर्दा नहीं हो सकता नबी किवें मुर्दा हो सकता है ना ना एहो जा ईमान ना रखना ए ईमान रख नबी जिंदा है नबी जिंदा है अगे फरमाया बल अहया उमला किला तशोरून बल्कि ओ जिंदा ने ओना दी हयाती दा तुझी शऊर नहीं रख दे ओना दी जिंदगी दा शऊर नहीं रख दे हजरत जाफर तजार रदी अल्लाह तआला नो आप जंग दे अंदर शहीद हो गए ने लाश मिलदी नहीं मेरे आका दी बारगाह चादर है मेरे आका करीम अलैहि सलातु व सलाम आपने फरमाया जाफिर ते तैयार है सुभान अल्लाह शहादत तो बाद लकब मिले तैयार दा आज असियां ने ए तैयारा जहाद नु तैयार रख दे ना समझदे हो कि नहीं जहाद नु तैयार रख दे रे मेरे आका ने फरमाया हजरत जाफिर तैयार ने जाफिर बिन अबी तालिब हजरत अली अल मुर्तदा दे भाई ने आपने फरमाया जाफिर तैयार ने साहबा ने पूछया हुजूर तैयार की मेरे आका ने फरमाया ओ ते जन्नत च एवें उड़दे पए ने जिवें जहाज उड़दा है साइंस ने यह नवी इजाद की अल्ट्रासाउंड मशीन नवी इजाद मैं क्या सारा कुछ कुरान तो इजाद हुआ तो आना नवी इजाद इधर 30 साल है सलातु वसलाम दस देने मैं दस ना हूँ नबी हुकुम भी माता कुलू ना वो माता दाखिल ना फी बुयूतिकुम ईसा अलैहि सलाम फरमाते ने मैं दस की खा के आए की घर च रख के आए ये मशीन हूँ दसती पई है बच्ची होनी है कि बच्चा होना है तो ईसा अलैहि सलाम उदो तू दसते पे सरकार तू ही पहले 670 साल पहले आप होए ने ते आप दसते पे ने मैं दसा की खा के आया की घर च रखे है जे ईसा अलैहि सलाम दस सकदे ने ते तेरा ते मेरा नबी नहीं दस सकदा अल्लाह अकबर या रसूल अल्लाह या अली हक फरीद या फरीद मैं आना मशीन ते यकीन रखी बैठे ने दीन ते यकीन रखो मशीन नो मन दे ने दीन मशीन नो मन नहीं जाते जो दीन दसे वो ठीक नहीं दीन मन मशीन ना बाद चाहिए ने दीन पहले ए दीन विचु ही मशीन इजाद हो ये हजरत जाफिर तैयार रदी अल्लाह तआला ने मेरे आका ने फरमाया जन्नत च इंज उड़दे पए ने जिवें जहाज उड़दा है तैयार ए रकब बाद च मिले सरकार किथे ने मदीने च जे मेरे आका दी अख मदीने च बह के हजरत जाफिर तैयार नु जन्नत च उड़दे आ वेख सकदे ने असीं किथे बैठे आ आया मदीना ते फिर दूर ही कोई नहीं जन्नत कित्थे है ऐ जमीन तू आसमान दा जिहड़ा फासला है ना 500 साल तक अरबी नसल दा घोड़ा मुतवातर दौड़े ते पहले आसमान ते पहुंचे दूसरे आसमान दा फासला डबल है
तीसरे दा होंदे तू डबल, चौथे दा होंदे तू डबल, पंजवें दा होंदे तू डबल, छेवें दा होंदे तू डबल, सतवें दा उस तू डबल, ते फिर अगे जन्नत आउंदी है। गौर करिए, इतना लंबा चौड़ा सफर, फिर मेरे आका जानते ने कि शहीद की जड़ी रूह वे ओ किस जन्नत चुटदी पई है। जन्नता भी अठ है, मुख्तलिफ जन्नता ने, अठ जन्नता ने, अठा जन्नता जो पता नहीं केड़ी जन्नत शहीद की रूह उड़ती पई है। ते सरकार मदीने बह के ते जाफिर तैयार दी रूह नू वेखण, नाल लकब भी अता फरमावण। ते मदीने च बह के मैं ता ना जड़ा सोना ऐ मोमना दे दिलां तो करीब है सोना, ओ इत्थे नहीं वेख सकदा। एक बेली मैनू आंदा है कि गल ए भी सरकार अपनी कबर च उत्थे दरूद सुनदे ने ते उत्थे जिंदा रहे। नारे तकबीर, नारे रिसाल, नारे हैदरी, हजरत अल्लामा मौलाना अल्लाह बख्श फरीदी साहब, अहलं व सहलं व मरहबा, खुश आमदीद करने आ, दिल दी अथाह गहराइयां दे नाल खुश आमदीद करने आ। जनाब तशरीफ लिया है, महफिल पाक दी जीनत बने, रौनक बने, अहलं व सहलं। जिस महबूब ने रंग दस दिता है भी शहीद की रूह सबज परिंदे की मानत जन्नत च उड़ी होगी, हजरत जाफिर तैयार नू लकब दे छड़ी है। मेरे आका करीम अलैहि सलातु वसलाम जे शहीद दी रूह नू उड़दियां वेख सकते ने, रंग दस सकते ने, ते कयामत दे दिन मेरा महबूब ते तुहाडा ते मेरा नबी कयामत दे दिन आदे उम्मतियां नू ही सरकार नहीं पहचानणगे। गल बड़ी प्यारी याद आई, हजरत शाह सुलेमान तों सी रहमतुल्लाह अलैह आप दी बारगाह च ने इक मुरीद हाजिर होया, पता क्या हुजूर कयामत दे दिन एडा वड्डा मैदान ए महशर होना है, आदम अलैहि सलाम तो लेके ते कयामत तक दे लोग जमा होने ने, मुरीदा नू पहचान लोगे। पीरां नू मन्नण वाले बैठे हो, आखे जी मुरीदा नू पहचान लोगे। आपने फरमाया दा अयाली इकट्ठे होवण, दा अयाली शाम नू बकरियां फोड़न ते आदियां दियां बकरियां सियाण लैंदे, सियाण लैंदे ने। और फरमाया जे कमड़ा जा अयाली बकरियां सियाण सकदा है, शाह सुलेमान आदे मुरीदा नहीं ना सियाण सकदा। जे अदर शाह सुलेमान अलैहि सलाम अपने मुरीदा नू कयामत दे दिन हसर दे दिहाड़े पहचान सकदे ने, नबी अपनियां उम्मतां नू पहचान सकदे ने, मेरे आका अपने उम्मतियां नू क्यों नहीं पहचान। तमहीदी गल्ला करदे टाइम बड़ा हो गया। ए रिज़्क जिहड़ा है ए रूह खांदी है कि जिस्म खांदा है, क्यों बे रूह नूं ते जरूरत ही कोई नहीं है। रूह रिजक नहीं खांदी, रूह दा काम है जिक्र, रूह दी गिज़ा है अल्लाह दा जिक्र, ते जिस्म जिहड़ा है ये खांदा है इहनूं खाण दी जरूरत है। पता ये लग्या कुछ बेली आंदे ने
रूह जिंदा है जिसम नहीं जिंदा। मैं क्या कमले अल्लाह फरमांदा है कुरान च फला यू खफफ अनहुमुल अजाब काफरां दी अजाब ही तकफीफ कोई नहीं है। ते मैं आखा जे रूह कली होवे ते अजाब कैनू है? ना ना जिसम भी नाल होंदा है शहीदां दा जिसम भी। हजरत अलीउल मुर्तदा रदी अल्लाह तआला नु आप दे कोल पुछया गया हुजूर ओ केड़ियां दो चीजां जिन्ना दा ताल्लुक कायम नहीं रह सकदा? आपने फरमाया मौत ते हयात ए दो कठियां नहीं रह सकदियां। पुछिया हुजूर दो चीजां केड़ियां ने जिन्ना दा रबत खत्म नहीं होंदा? फरमाया ओ जिस्म ते रूह। फरमाया इत्थे भी कायम, कबर च भी कायम, हशर च भी कायम, जन्नत च भी कायम होवे। ये हमेशा वास्ते ये कठियां रहन गियां ते खांदा की ए जिस्म खांदा जिस्म ते पता ये लग्या के जिस्म सलामत है रूह सलामत है। मैं आना सरकार दी बात कर दियो सरकार दे गुलामा दा जिस्म सलामत है सरकार दे गुलामा दा जिस्म सलामत है। तू ते मेरे आका दी बात करना है हजरत जाबिर रदी अल्लाह तआला नु हजरत जाबिर बिन अब्दुल्ला रदी अल्लाह तआला नु हजरत साहब बैठे ने जंगे ओदे अंदर शहीद होए 40 साल बाद आप दी कबर नु खोदिया गया। दो साहिबैन इकट्ठा कबरा की फिर 40 साल तो बाद आप ख्वाब चाहे बेटा कबर च पानी आ गया फिर कबर नु खोदिया गया जब तो कढ़िया गया ऐ पहचानी निशान मौजूद जख्म ऐसी हाथ रखे ऐसी हटाया ना हाथ हटाया हाथ हटाया खून दा फुआरा चलिया 40 साल बाद पता लग्या ए शहीद जिंदा है। जे जाबिर बिन अब्दुल्ला रदी अल्लाहु तआला नु 40 साल बाद लाश कढ़िए जिसमें अकदस कढ़िए जे सरकार दा गुलाम जिंदा है ते नबिया दा इमाम क्यों नहीं जिंदा है? मैं ना के जिसम छड़ के कफन भी सलामत रहंदे ने। मेरे नाल पढ़ लो जमीन मैली नहीं गोती जमन मैला नहीं होता मोहम्मद के गुलामों का कफन मैला नहीं होता जमीन मैली नहीं होती जमन मैला नहीं होता मोहम्मद के गुलामों का कफन मैला नहीं। दुआ के कमल दी तौफीक ता फरमाए।